ग्रामश्री कविता में कवि ने गांव के प्राकृतिक सौंदर्य का अत्यंत मनोहर वर्णन किया। हरे भरे खेत, बगीचे, गंगा नदी का तट, सभी कवि की इस रचना में जीवित हो उठे हैं। अगर आपने अपने जीवन काल में कभी भी गांव की सुषमा और समृद्धि का दृश्य नहीं देखा है, यानी गांव की सुंदरता और वहां की शांति समृद्धि को नहीं देखा है, तो आप इस कविता को पढ़कर के कल्पना कर सकते हैं कि गांव में जाकर के आपको कैसा लगेगा। खेतों में उगी हुई फसल आपको ऐसी लगेगी कि मानो दूर दूर तक हरे रंग की चादर किसी ने बिछा दी हो। उस पर ओस की बूंदें गिरने के बाद जब सूरज की किरणें पड़ती हैं तो वह कैसा दिखाई देता है? वह दिखता है बिल्कुल चांदी के जैसा। जैसे चांदी चमकती है वैसा ही वह दिखाई देता है। कवि ने यहाँ पर नए उगते हुए गेहूं, जौ, सरसों, मटर इत्यादि को देखकर बताया कि उन्हें ऐसा लग रहा है मानो प्रकृति ने श्रृंगार किया हो। आम के फूल, जामुन के फूल, इनकी सुगंध से पूरा गांव महक रहा है। गांव के किनारे का दृश्य भी अत्यंत मनोहर है, मनमोहक है, मन को भाने वाला है। जल थल में रहने वाले जीव अपने अपने कार्य में लगे हुए हैं, जैसे कि बगुला नदी के किनारे मछलियां पकड़ते हुए खुद को संवार रहा है। इस तरह कवि अपनी इस कविता के माध्यम से गांव के प्राकृतिक सौंदर्य के बारे में बता रहे हैं। कविता इस प्रकार से है कि फैली खेतों में दूर तलक मखमल की कोमल हरियाली, दूर तक गांव में हरियाली फैली हुई है, मखमल जैसी, मखमल का जो कपड़ा होता है वैसी, लिपटी जिससे रवि की किरणें चांदी की सी उजली जाली, तिनकों के हरे हरे तन पर हिल हरित रुधिर है रहा झलक, श्यामल भूतल पर झुका हुआ नभ का चिर निर्मल नील फलक, रोमांचित सी लगती वसुधा आई जो गेहूं में बाली, अरहर सनई की सोने की किंकिणियां हैं शोभाशाली, उड़ती भीनी तैलक्त गंध फूली सरसों पीली पीली, लो हरित धरा से झांक रही नीलम की कलिती सी नीली, रंग रंग के फूलों में रिलमिल हंस रही सखियां मटर खड़ी, मखमली पेटियों से लटकी छिमियां छिपाए बीज लड़ी, फिरती है रंग रंग की तितली रंग रंग के फूलों पर सुंदर, फूल फिरते ही फूल स्वयं उड़ उड़ वृंतों से वृंतों पर, अब रजत स्वर्ण मंजरियों से लद गई आम्रतरु की डाली, झर रहे ढाक पीपल के दल हो उठी कोकिला मतवाले, महके कटहल मुकुलित जामुन जंगल में झर बेरी झूली, भूले आड़ू नींबू दाड़िम आलू गोभी बैंगन मूली, पीले मीठे अमरूदों में अब लाल लाल चित्तियां पड़े, पक गए सुनहले मधुर बेर, अवले सी तरु की लाल जड़ी, लल पालक महमय धनिया लौकी और सेम फली फैली, मखमली टमाटर हुए लाल मिर्चों की बड़ी हरी थैली, बालू के सांपों से अंकित गंगा की सतरंगी रेती, सुंदर लगती सरपत छाई तट पर तरबूजों की खेती, अंगुली की कंघी से बगुले कलंगी संवारती हैं कोई, तिरते जल में सुरखाब पुलिन पर मंगरोट ही रहती सोई, हंसमुख हरियाली हिम आतप सुख से अलसाए से सोए, भीगी अंधियाली में निशिकी तारक स्वप्नों में से खोए, मरका दिव्य सा खुला ग्राम जिस पर नीलम नव आच्छादन, निरुपम हिमांत में स्निग्ध शांत निज शोभा से हरता जनमन।